अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है मेरे? तो ठीक है। तो माशाल्लाह, अल्लाह पाक आपको सेहत और तंदुरुस्तियत आप फरमावे। मुझे भी दुआ में याद रखिएगा। तो आज माशाल्लाह जबरदस्त वीडियो, जबरदस्त चैलेंज मैं लेकर आया हूँ। इंशाल्लाह ताला आपको भी मजा आने वाला है और मुझे भी मजा आएगा इंशाल्लाह ताला। तो ये माशाल्लाह मटन, दिल, कलेजी और फिफरा, तो ये नान है और ये सलाद है। तो आए, ये बोतल है। तो आए प्यारे व्यूवर, मजेदार चैलेंज शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या बात है, जबरदस्त, मजे ही मजे। माशाल्लाह माशाल्लाह, ये देखें, माशाल्लाह क्या बात है, सुभान अल्लाह। चेक करें, माशाल्लाह, मटन ही तो क्या ही बात है। जबरदस्त, सुभान अल्लाह। मटन की तो क्या ही बात, माशाल्लाह। दिल, कलेजी, फेफड़े की तो क्या ही बात है। बल्ले भी बल्ले, माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। क्या करें, माशाल्लाह, बहुत चेक करें। सुभान अल्लाह। जबरदस्त, माशाल्लाह, कमाल कढ़ाई बनी।
सुभान अल्लाह। मटन कढ़ाई की क्या ही बात है, माशाल्लाह सुभान अल्लाह, जबरदस्त। माशाल्लाह सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह, क्या बात है। अल्लाह पाक मेरे प्यारे आका दी सारी उम्मत नूं किसी का महताज ना करे। आप जनाब जो खुदा रिज़्क़ अता फरमावे। दुनिया हर दी नेमत अता फरमावे। मेरे चाहने वाले मैनू वेख दे, अल्लाह पाक इन्हां सारियां परेशानियां दूर फरमावे। अल्लाह पाक इन्हां नूं इन्ना दे जिन्ना खूह दरियावां च पानी है। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, मटन कढ़ाई की क्या ही बात है। बुरकी चेक कर। मटन फिफड़ा कलेजी और दिल, माशाल्लाह मजेदार कढ़ाई, क्या बात।
सुभान अल्लाह, मेरे सोने अल्लाह की शान, क्या बात। मजा नहीं आ रहा, पूरी वीडियो वॉच करो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।
तो प्यारे व्यूवर माशाल्लाह आज तो 84 आ गई है। तो यकीन करें इतना मजेदार माशाल्लाह सालन बना हुआ था, कमाल है। तो मेरे नए आने वाले व्यूवर सब्सक्राइब लाजमी कर दिया करें, बहुत बहुत मेहरबानी, बहुत बहुत शुक्रिया। लाइक शेयर अच्छे अच्छे कमेंट्स लाजमी कर दिया करें, बहुत बहुत मेहरबानी, बहुत बहुत शुक्रिया। बादशाह जिंदाबाद।